हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तक कैसे हो आप लोग बहुत ही अच्छे से होंगे। तो एक न्यू वैकेंसी के साथ हम लोग आ चुके हैं, जो आपका रेलवे आरआरबी एनटीपीसी ग्रेजुएशन लेवल का वैकेंसी रहने वाला है। तो जो कैंडिडेट ग्रेजुएशन पास आउट है उसके लिए एक शानदार वैकेंसी है रेलवे में, ठीक है। उसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो 5,810 पोस्ट रहने वाला है, जो एक शानदार पोस्ट होता है। चलिए इस वैकेंसी के बारे में पूरा डिटेल बात करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे इम्पोर्टेंट डेट की जानेंगे। तो ये ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है आपका 21 अक्टूबर 2025 से अप्लाई होना स्टार्ट हो चुका है। तो जो कैंडिडेट ग्रेजुएशन पास आउट है वो जल्दी से जाकर इस फॉर्म को भर दीजिए, ठीक है। रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट की बात करें तो 20 नवंबर तक ये रजिस्ट्रेशन आपका चलने वाला है। और पेमेंट फी की बात करें तो 22 नवंबर 2025 तक ये चलने वाला है। और फॉर्म भरते समय कुछ भी गलत हो जाता है तो आप इसे एडिट या मॉडिफाई कर सकते हैं। इसका डेट दिया है 23 नवंबर से 2 दिसंबर 2025 के बीच में आप कलेक्शन कर सकते हो। कोई भी गलती हो गया उसको सुधार कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी की। तो जनरल ओबीसी कैंडिडेट के लिए 500 रुपये रखा गया है, ठीक। जो ठीक है। और रेलवे का एक खासियत है कि अगर आप एग्ज़ाम देने चले गए, एग्ज़ाम में बैठ गए, तो आपका पूरा जितना ही 500 रुपया फ़ी लग रहा है ना, वह वापस कर दिया जाएगा, ठीक। तो ये एक अच्छी बात रहने वाली है। और जो कैंडिडेट एससी एसटी या पीएच ऑल फीमेल कैंडिडेट, उसके लिए मात्र 250 रुपया रखा गया है, 250 रुपया रखा गया है। चलिए आगे बात करते हैं। एज लिमिट की बात करें तो इसमें एज लिमिट कितना रहने वाली है। तो मिनिमम एज आपका 18 ईयर्स होना चाहिए, ठीक। वैसे भी ग्रेजुएशन पास आउट पर है तो ग्रेजुएशन पास आउट करते करते मैक्सिमम कैंडिडेट का 20 ईयर्स हो ही जाता है, ठीक। यहाँ मिनिमम 18 ईयर्स मांगा है, मैक्सिमम आपका 23 ईयर्स होना चाहिए। और एससी एसटी कैंडिडेट को मतलब आयु में छूट भी मिलता है, ठीक है। ये ठीक छूट भी दिया गया है, वो 40 ईयर तक आराम से भर सकती है जो कैंडिडेट अनुसूचित जाति से आते हैं। चलिए वैकेंसी डिटेल की बात करें तो वैकेंसी डिटेल आपका यहाँ पर दिया हुआ है। 5,810 पोस्ट रहने वाला है, जो एक शानदार पोस्ट होता है। देख सकते हैं कैटेगरी वाइज आपका पोस्ट बता हुआ है। जनरल की बात करें तो आपका 2,321 पोस्ट है, ओबीसी 1,508 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएच 602 है, और एससी 922, एसटी 457। इसी प्रकार टोटल वैकेंसी की बात करो तो आपको मिलकर हो जाता है 5,810 पोस्ट हो जाता है, जो एक शानदार है। यहाँ चलिए एनटीपीसी ग्रेजुएशन लेवल पोस्ट वैकेंसी डिटेल यहाँ पर देख सकते हैं, किस कैटेगरी में कितना वैकेंसी है, ठीक है। टोटल पोस्ट कितना है और क्या क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है, यहाँ पर आप लोग साफ शब्दों में लिख सकते हैं। यहाँ पर पेमेंट का भी बात किया गया है, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पर आप देखिए। आगे बात करें हम एनटीपीसी ग्रेजुएशन लेवल मतलब ये वैकेंसी डिटेल की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं आप। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ आरआरबी अहमदाबाद में आप देख सकते हैं 43 है, और एससी के 12 है, एसटी के 3 है, ओबीसी के 12 है, ईडब्ल्यूएच के 6 है, टोटल 79 है। इसी प्रकार आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अजमेर का है, बंगरौल का है, भागलपुर का है, ठीक है, भुवनेश्वर का है, बिलासपुर का है, चंडीगढ़ का है, ठीक, चेन्नई का है, गोरखपुर का है, गुवाहाटी का है, जम्मू कश्मीर का है। इसी प्रकार आप देख सकते हैं कोलकाता का है, कोलकाता का, मुंबई का, मुजफ्फरपुर, पटना, प्रयागराज, रांची, सभी में देख सकते हैं। स्क्रीन पर आपको मिल रहा होगा देखने का, सभी में जोन बाई जोन आपको वैकेंसी देखने को मिल रहा होगा। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं इनका थोड़ा सिलेबस की बात करें, एग्जाम पैटर्न की बात करें तो एग्जाम पैटर्न में आपको देखने को मिलेगा, आपको जनरल साइंस पूछेगा, ठीक है। इसका मैथ पूछेगा, रीजनिंग पूछेगा, मतलब मात्र 3 ही सब्जेक्ट पूछता है के जीएस, ठीक। तो देख सकते हैं यहाँ पर जनरल अवेयर्स में आप बात करें तो 40 नंबर का आपका पूछेगा, और मैथमेटिक्स की बात करें तो 30 नंबर, और जनरल रीजनिंग की बात करें तो 30 नंबर। टोटल आपका 100 नंबर का प्रश्न होगा। टाइम कितना दिया जाएगा तो 90 मिनट दिया जाएगा, ठीक है। पेपर 1 का बात किए हैं, ठीक है। इसमें पेपर 2 की बात करें, लेवल 2 2 एग्जाम होता है, तो लेवल 2 की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं जनरल अवेयर्स की बात करें, जीके जीएस की, तो आपको 50 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स 35, रीजनिंग 35, टोटल सेकेंड पेपर आपको 120 का होगा। इसमें भी 90 मिनट टाइमिंग दिया गया है।
देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं अब इस फॉर्म को अप्लाई कैसे करें। तो जो कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई करना चाह रहे हैं तो वो सबसे पहले सरकारी रिजर्व के वेबसाइट पर जाए, ठीक है, गूगल पर सर्च करके, या मेरे लिंक के थ्रू भी आप जा सकते हैं। अब आने के बाद नीचे स्क्रॉल कीजिएगा, यहाँ अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन है, यहाँ क्लिक हियर कीजिएगा। सबसे पहले कैंडिडेट को अपना रजिस्ट्रेशन करना है, इसके बाद फॉर्म फिलअप का ऑप्शन आएगा, फॉर्म फिलअप करना है, ठीक है। इसके बाद जो डॉक्यूमेंट मांगेगा डॉक्यूमेंट अपलोड कर सबमिट कर दीजिएगा, ठीक है, आपका फॉर्म अप्लाई हो जाएगा। अगर ये वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिला हो, ठीक है, अगर इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।